पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना आए वर्तमान सूचना मिलूँ पश्चिम झाड़ प्रभाव राज्य में वर्षार संभावना तेज क्यों जिले केते परिमाण वर्षा हो ताने संपूर्ण अपडेट जानिया ता आगु वीडियो गोटे लाइक कर चैनल को नुआ आछन एबे भी चैनल को सब्सक्राइब बटन को क्लिक करंतु जहाद्वारा पाणीपाग लाटेस्ट अपडेट आपण एही चैनल माध्यम रे पाई परिबे। तेज चलतु डेरी नक खबर पर नजर पकाइबा। आसंता 7 तारिख बदलिब पाग। पश्चिम झाड़ प्रभाव राज्य में किछि स्थान वर्षा लगी रही विभिन्न स्थान हल्का मध्यम धरणर वर्षा लगी रही केउंझर और मयूरभंज जिले में केतेक स्थान में काली प्रबल वर्षा देखा मिली। आसंता 3 दिन मध्य यही दुई पाणीपागर नियमित भाव में राज्य विभिन्न स्थान में पाग मेघुआ रहा किछि स्थान में वर्षा हो पारे। आज उपकूल ओडिशा समेत केउंझर मयूरभंज ढेंकानाल कंधमाल कलाहांडी नवरंगपुर रायगड़ा मालकानगिरी कोरापुट आदि जिले में विभिन्न स्थान में हल्का मध्यम धरण वर्षा हबार संभावना रही। एथिसह 6 तारिख दिन दक्षिण उपकूल ओडिशा समेत कंधमाल रायगड़ा मालकानगिरी कोरापुट को केउंझर और मयूरभंज जिले में विभिन्न स्थान में हल्का वर्षा हो पारे बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुई। यापर 7 राज्यर पारद खसब और ठंडा फेर बोली सूचना मिली। आसंता काली राजधानी भुवनेश्वर समेत यार आखपाख अंचल पाग आंशिक मेघाच्छन्न रही आड़क हल्का वर्षा हो पारे। दिन सर्वोच्च तापमात्रा 23 डिग्री सेल्सियस रु सर्वनिम्न रात्र तापमात्रा 23 डिग्री सेल्सियस तबे या आज लाटेस्ट अपडेट अलर्ट रुहतु आपण मैंने आम वीडियो को क्यों अंचल देखुंत पाग किपरि रही आमको कमेंट माध्यम जनातु। बस यहाँ पाणीपाग लाटेस्ट अपडेट यहीपरि पाणीपाग सठिक सूचना चाहिए आम चैनल पर जोड़ी रुहतु सब्सक्राइब कर ऑन नोटिफिकेशन ऑन कर।